अस्सलामुअलैकुम। आज हमारा पहला ब्लॉग है। हम रिव्यू कर रहे हैं हाई स्पीड की 125 SR 2022 मॉडल। काफ़ी लोग कहते हैं रुपलिका में बहुत फ़र्क है, पर पर्सनली मैं यूज़ कर रहा हूँ होंडा की भी और ये हाई स्पीड की भी 1.5 महीने से। दोनों में कुछ ख़ास फ़र्क नज़र नहीं आया। इसका साउंड टेस्ट करते हैं, फिर आपको बाकी दिखाते हैं। ये है जी हाई स्पीड की SR 2022 मॉडल। सेम टू सेम होंडा जैसी है, कुछ फ़र्क नहीं है। रीसेल का फ़र्क है, जिसका बजट कम है उसके लिए बेटर है, बाकी जिसका बजट है वो होंडा पे ही जाएगा। ये साउंड है जी इसका, कोई फ़र्क नहीं है ख़ास, दोनों में एक ही चीज़ है, सिर्फ रीसेल का फ़र्क है होंडा और SR में।